नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो में एक पुराना कंप्यूटर को प्रोसेसर, मदरबोर्ड, रैम चेंज करके अपग्रेडेशन दिखाएंगे। ये डोमेस्टिक पर्पस नॉर्मल यूज़ के लिए एक कंप्यूटर था पुराना, उसको अपग्रेड करके फिर से यूज़ करने का माफिक बनाना है। तो चलिए सर्विस रूम में जाते हैं और देखते हैं इसको कैसे किया जाता है। दोस्तों तो शुरू करते हैं अपग्रेडेशन। ये पुराना कैबिनेट जो एग्जिस्टिंग कैबिनेट था वो है और इधर सारा सामान रखा हुआ है। एक एक करके दिखाएंगे, उसके बाद असेंबल भी करना दिखाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये कैबिनेट का जो फ्लैप है उसको निकाल लेता हूँ। ये पुराना कैबिनेट था, इसमें पुराना मदरबोर्ड जो खड़ा हो चुका था और प्रोसेसर भी काफ़ी पुराना था, तो हम उसको निकाल दिए हैं। ये मदरबोर्ड है 775 सॉकेट का मरकरी का। ये आईओ पोर्ट का कवर है। ये एक सीडी है ड्राइवर, एक मैनुअल इसमें आते हैं, दो साटा केबल है और ये है मदरबोर्ड। ये 775 सॉकेट का मदरबोर्ड है। DDR3 रैम लगता है इसमें। ये है मदरबोर्ड, दो रैम स्लॉट रहता है, एक PCI एक्सप्रेस स्लॉट, 4 साटा पोर्ट रहता है इसमें और एक PCI स्लॉट रहता है। ये सब पहले साइड कर देते हैं, इसके बाद दिखाते हैं। ये मदरबोर्ड और ये है प्रोसेसर कूलिंग फैन। ये मदरबोर्ड 2 से 2500 का रेंज है इसका। 2000 रुपया से 2500 रुपया का अंदर मिल जाना चाहिए। ये प्रोसेसर है, ये देखिए सील पैक किया हुआ। ये कोर टू डुओ 3.9 गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर है। ये सारा ऑथराइज्ड बिल के साथ ही खरीदा हुआ है, GST बिल के साथ। ये प्रोसेसर 500 रुपये में मिल जाना चाहिए। एकदम लो कॉस्ट में कंप्यूटर अपग्रेड कर सकते हैं। पुराना कंप्यूटर को बचा के जो एग्जिस्टिंग सामान सही है उसको रख के एकदम लो कॉस्ट में आप कंप्यूटर को अपग्रेड कर सकते हैं। ये है प्रोसेसर कोर टू डुओ 3.9 गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर। ये सारा सामान GST के साथ ही खरीदा हुआ है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका वारंटी भी है 1 साल का। ये देखिए, ये प्रोसेसर कूलिंग फैन है। ये 200 से 250 रुपया का अंदर मिल जाना चाहिए।
इसका क्लैम है ये प्रोसेसर कूलिंग फैन को लगाने के लिए। और हार्ड डिस्क जो दिख रहा है वो हार्ड डिस्क एग्जिस्टिंग हार्ड डिस्क है, वो पुराना कंप्यूटर में जो हार्ड डिस्क था वो सही है, उसी को लगा देंगे। ये 775 सॉकेट है, तो प्रोसेसर को लगा देंगे अब। प्रोसेसर धीरे से ध्यान रख के आराम से लगाना है। ये देखिए, इसको ऐसे लॉक कर देना है। प्रोसेसर लग चुका है। ये थोड़ा पेस्ट दे देंगे। ये पेस्ट इसलिए दिया जाता है, प्रोसेसर और कूलिंग फैन का जो हीट सिंक है दोनों का बीच में जो एयर गैप रहता है, वो एयर गैप को बंद करने के लिए ये पेस्ट दिया जाता है। ये प्रोसेसर कूलिंग पेस्ट नहीं है, इसका काम प्रोसेसर को ठंडा रखना नहीं है। ये प्रोसेसर और कूलिंग फैन का जो हीट सिंक है उसका बीच में जो एयर गैप रहता है उसको बंद करने के लिए दिया जाता है। ये देखिए, क्लिप लग चुका है। या प्रोसेसर का क्लिप है, ऐसे लगा देना है। 4 होल है, पीछे से लगाना है क्लिप को और प्रोसेसर को सामने से उसी क्लिप के साथ स्क्रू कर देना है। स्क्रू प्रोसेसर के साथ ही लगा हुआ है। ये सारा पोर्ट है। और प्रोसेसर का फैन जिधर रहता है, प्रोसेसर फैन का जो केबल है, पावर केबल, वो पावर केबल का पोर्ट जिधर रहता है उधर घुमा के फैन को लगाइएगा, तो फैन का जो पावर केबल है लगाने आसान हो जाएगा। ये देखिए, ये प्रोसेसर कूलिंग फैन लगा देते हैं। और ये जो स्क्रू लगाएंगे, एक बार में एक स्क्रू को पूरा मत लगाइएगा। चारों तरफ का स्क्रू को थोड़ा थोड़ा करके लगाने से क्या होता है कि ये जो कूलिंग फैन जो होता है उसका बैलेंस सही रहता है। तो थोड़ा थोड़ा करके स्क्रू को लगाइएगा। देखिए, तो एकदम बैलेंस के साथ ये टाइट हो जाएगा। एक तरफ अगर पूरा लगा देंगे तो दूसरा तरफ लगाना मुश्किल हो जाता है और बैलेंस भी सही नहीं रहता है और हीट सिंक प्रोसेसर के साथ सही से नहीं बैठता है। तो थोड़ा थोड़ा करके लगाना है और पूरा सही से इसको लगा देना है। ये लग चुका है। और ये प्रोसेसर कूलिंग फैन का जो पावर है, ये पावर जैक लगा देना है। इधर देखिए, नया कंप्यूटर को असेंबलिंग देखना है
तो आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। नया कंप्यूटर का असेंबलिंग भी मेरा चैनल में ऑलरेडी वीडियो डाला हुआ है। Ryzen 7 का और i5 का असेंबलिंग का वीडियो डाला हुआ है। ये है रैम 4 GB DDR3 रैम है। वो P4 वाला कंप्यूटर में भी रैम था, लेकिन वो DDR2 वाला रैम था, काफ़ी पुराना। तो अपग्रेड करके इसको DDR3 लगा देंगे इसमें। ये DDR3 वाला रैम स्लॉट है। और रैम लगाने का टाइम में एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, प्रोसेसर का नज़दीक जो स्लॉट होता है उसमें पहला रैम लगाना चाहिए, और 4 GB आप लगाना चाहते हैं तो दूसरा स्लॉट में लगा सकते हैं। ये हार्ड डिस्क है पुराना कंप्यूटर का 1 TB हार्ड डिस्क। ये हार्ड डिस्क बिल्कुल सही है, तो इसको लगा देंगे। ये जो मदरबोर्ड का जो पोर्ट है, पोर्ट का कवर है, ये कवर पहले लगा दीजिएगा। उसके बाद ऐसे मदरबोर्ड लगा देना है। और मदरबोर्ड लगाने के पहले बार हम लोग लगा चुके हैं, बार लगा हुआ था ऑलरेडी। स्क्रू मदरबोर्ड को स्क्रू करने के लिए जो बार होते हैं, वो बार मदरबोर्ड का जो होल है उसका हिसाब से लगा दीजिएगा। वो पहले से लगा हुआ था, इसलिए लगाने का ज़रूरत नहीं पड़ा है। वो कैसे लगाया जाता है वो देखने के लिए एक बार मेरा चैनल में i5 प्रोसेसर के साथ जो PC असेंबल किए थे वो वीडियो एक बार देख लीजिएगा। ये स्क्रू लगा देंगे। ये स्क्रू जो लगाना है इसको बहुत कस के मत लगाइएगा। स्क्रू जब लग जाएगा छोड़ दीजिएगा, ज़्यादा कस के मत लगाइएगा, नहीं तो मदरबोर्ड में प्रॉब्लम हो सकता है। ज़्यादा कस के लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है। जब स्क्रू टाइट हो जाएगा तो छोड़ देना है। ये हार्ड डिस्क लगा देता हूँ। हार्ड डिस्क में 2 स्क्रू लगा दीजिएगा। और इस टाइप का जो कैबिनेट होता है
उसके लिए पीछे भी स्क्रू लगाना पड़ता है, नहीं तो हार्ड डिस्क सही से नहीं लगता है। एक तरफ स्क्रू लगा के मत छोड़िएगा, पीछे की तरफ भी स्क्रू लगा दीजिएगा। कम से कम एक स्क्रू तो लगाना ही चाहिए। हम एक ही स्क्रू लगाएंगे पीछे की तरफ, तो हार्ड डिस्क हिलेगा नहीं। हार्ड डिस्क का अंदर जो डिस्क घूमता है उसके लिए हार्ड डिस्क हिल सकता है, इसलिए ये स्क्रू लगाना ज़रूरी है। पीछे की तरफ भी स्क्रू लगा देंगे, ऐसा कैबिनेट होगा तो ज़रूर लगाइएगा। अभी फ्रंट पैनल, ये जो केबल है ये बाइंड किया हुआ है। पुराना वाला कंप्यूटर जो था इसका साटा केबल हम चेंज कर देंगे। इस मदरबोर्ड के साथ जो नया केबल आए हैं वही लगा देंगे, पुराना केबल को हटा देंगे। ये SMPS भी पुराना कंप्यूटर का ही है, SMPS भी ख़राब नहीं हुआ है, तो इसी को लगा देते हैं। ये 2 पावर केबल देखिए ऐसे लगा देना है, और दोनों में एक क्लिप रहता है और मदरबोर्ड का स्लॉट में लॉक रहता है। वो क्लिप को उस लॉक के तरफ रख के प्रेस करके लगाना है। ये साटा केबल लगा देते हैं। साटा पोर्ट जो होता है वो या तो 0 से शुरू होता है, नहीं तो 1 से शुरू होता है। अगर 0 से शुरू होता है तो 0 में लगाइएगा, 1 से शुरू होता है तो 1 में लगाइएगा। साटा पोर्ट के बगल में लिखा हुआ रहता है। इधर 1 से शुरू होता है तो हम 1 में हार्ड डिस्क का केबल लगाएंगे, और 1 में जो केबल लगाएंगे उसी को हार्ड डिस्क में लगाइएगा, मेन हार्ड डिस्क में। इधर एक ही हार्ड डिस्क लगा हुआ है तो 1 का केबल हम हार्ड डिस्क में लगा दिए। और ये देखिए DVD राइटर लगा हुआ है। ये काफ़ी पुराना कंप्यूटर था इसलिए DVD राइटर लगा हुआ है। अभी तो DVD राइटर लगभग ऑब्सोलेट हो चुका है, तो ये DVD राइटर सही काम करता है तो लगा देंगे। DVD राइटर भी लगा दिए हैं। अभी फ्रंट पैनल केबल जो है, फ्रंट पैनल केबल लगाएंगे। ये है फ्रंट पैनल USB का केबल। ये USB का जैक लगा देंगे USB पोर्ट में। इस पोर्ट का बगल में लिखा हुआ रहता है तो देख के लगाइएगा। ये है ऑडियो केबल, फ्रंट पैनल ऑडियो केबल। ये ऑडियो पोर्ट में लगा देंगे। और ये है फ्रंट पैनल ऑन ऑफ स्विच का जैक। ये है रीसेट स्विच। ये रीसेट स्विच। अगर समझ में नहीं आएगा कि कौन कौन
पोर्ट में कौन कौन सा केबल लगाना है तो मैनुअल देख लीजिएगा, मैनुअल में दिया हुआ रहता है। ये हैं पावर बटन का केबल, एक एक करके लगा दिए सारा। हार्ड डिस्क केबल, पावर बटन केबल, पावर एलईडी का केबल और रीसेट स्विच। असेंबलिंग लगभग ख़त्म हो चुका है। पीछे का जो फ्लैप है, शटर है, उसको लगा देता हूँ। दोस्तों, अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करके रखिएगा। इधर कंप्यूटर, सीसीटीवी, IPVX इंटरकम, बायोमेट्रिक और बहुत सारा ऐसा सामान का, ऐसा गैजेट का वीडियो आता रहेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। ये सारा केबल को थोड़ा बाइंड कर देना है। ध्यान देना है कि प्रोसेसर फैन जो है उसका नज़दीक कोई केबल ना रहे, क्योंकि प्रोसेसर फैन जब घूमती है तो उसके साथ कोई केबल टच हो जाएगा तो प्रोसेसर फैन रुक जाएगा और प्रोसेसर कूलिंग फैन अगर रुक जाएगा तो प्रोसेसर ख़राब भी हो सकता है। ये मॉनिटर लगा दिए और इधर दोस्तों कोई PS2 पोर्ट नहीं रहता है। कीबोर्ड माउस USB लगाना पड़ता है। पुराना कंप्यूटर जो था उसमें PS2 कीबोर्ड माउस लगा हुआ था, तो इधर 6 USB पोर्ट रहता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो में दो ये देखिए 6 USB पोर्ट है इसमें, नीचे 4 हैं और ऊपर 2। तो ऊपर का जो 2 USB पोर्ट हैं उसमें USB कीबोर्ड माउस लगा देंगे। यह नया USB कीबोर्ड माउस। ये कॉम्बो पैक है। ये कीबोर्ड माउस इसके साथ लगा देंगे। कीबोर्ड और माउस पावर केबल का नीचे, SMPS का नीचे जो
USB पोर्ट है उसी में लगाना बेहतर है। नीचे का 4 पोर्ट फ्री रहेगा, उसमें दूसरा कोई डिवाइस आप लगा सकते हैं। अभी पावर ऑन करके देखते हैं। देखिए इसका डिस्प्ले आ चुका है और हार्ड डिस्क जो था उसमें पहले से ही विंडोज़ लोड किया हुआ था, तो वो विंडोज़ चालू हो गया। फर्स्ट टाइम चालू होने में नया मदरबोर्ड है, दूसरा मदरबोर्ड, तो फर्स्ट टाइम चालू होने में थोड़ा टाइम लग भी सकता है। देखिए विंडोज़ खुल चुका है। तो ये असेंबलिंग कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके रखिएगा ऐसा वीडियो देखने के लिए। कोविड का टाइम में सावधानी बरकरार रखिएगा, डॉक्टर और एक्सपर्ट का बात मान के चलिएगा और बाहर निकलने का टाइम में मास्क ज़रूर पहनिएगा। उम्मीद करते हैं कि दूसरा वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।